आपका नाम बताइए। मैं रोहन शाह। मैं पिछले 3-4 साल से कफ और सर्दी की प्रॉब्लम से जूझ रहा था। तो मैं और ये आपने कितने महीने कोर्स किया जो मेरी दवाई थी? ये करीब 4 महीने तक कोर्स चला नॉर्मली। और सर्दी में क्या होता था आपका, एक्चुअली में मेन प्रॉब्लम क्या होता था आपका? सर्दी में कंटिन्यूस स्नीजिंग, फिर कफ, और जब भी कुछ एलर्जिक रिएक्शंस की वजह से कफ चालू रहते थे 2-3 नाक दिन से तक। पानी गिरता था यस मतलब? यस, ओके, रनिंग। रनिंग नोज था टोटल। और उसके अलावा और कुछ प्रॉब्लम था? उसके अलावा कफ के बहुत ज़्यादा इश्यूज थे मेरे, मतलब कुछ भी खाता था बाहर का ज़रा सा भी तो भी कफ डेवलप होना चालू ही रहता था, और कभी मतलब रिलीफ नहीं था मुझे। कितने महीने में आपको आराम हो गया रोहन अभी जी? मुझे 2 महीने से आराम है, कम्प्लीटली मैं कंट्रोल में हूँ अपने सब कुछ फंक्शंस के प्रति। अच्छा, परसेंटेज अगर देना हो 100 में से कितना परसेंट आप क्योर हो गए उस बीमारी से? कम्प्लीटली, शायद कम्प्लीटली हो चुका हूँ। 95 to 96% कम्प्लीट क्योर है। ओके, चलो धन्यवाद रोहन जी। थैंक्स लॉट।